अच्छा, HVAC के सिस्टम में आपका डिश कंप्रेसर के जब लाइन निकलता है उसका बाद रहता है HP, और उसका बाद रहता है फ़ैन का स्विच, और उसका बाद आता है आपका फ़िल्टर ड्रायर, उसका बाद आता है आपका बाल्ब, उसका बाद रहता है सोलनॉइड बाल्ब, उसका बाद रहता है अपना लिक्विड इंडिकेटर। ठीक है, हर एसी में ऐसा ही सिस्टम है। HVAC में छोटा एसी का सिस्टम अलग है।